जदों इंसान पैदा होता है मनुख पैदा होता है तो वह कोई धर्म नहीं होता। किसी शायर ने कहा है बहुत सौखा है हिंदू या मुसलमान होना, बहुत सौखा है हिंदू या मुसलमान होना पर बहुत औखा है आदमी का इंसान होना। इंसान बनना ये असल चीज़ है ना। तो जो इंसान कोई बच्चा पैदा धरती से आता है वो इंसान बन के पैदा होता है नवजन्म बच्चा तो वह धर्म इंसानी तो होता है। मनुख बन के पैदा होता है तो वह धर्म कहते मनुखता होती है। बाद च जिस तरह के माहौल रहना है जिस तरह के घर च रहा वो आले दुआले माहौल वो अनुसार वो हिंदू मुसलमान सिख ईसाई बन जाता है। इस करके गुरबाणी की कहती है श्री गुरु ग्रंथ साहब प्रभाती अंग 1349 अव्वल अल्लाह नूर उपाया कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजया कौन भले को मंदे। यानी कि इतने संसार पहले एक रब का नूर सी एक अकाल पुरख का नूर सी उस नूर तो ही सारे जग की उपज हुई है और सारे पैदा करने वाला एक रब है। इसलिए जन्म के आधार पर कोई ऊंच नीच नहीं है। कुरान की कहना है कुरान मजीद एक अध्याय है अल हुजुरात आयत नंबर है 13 जो आप कहने पंक्ति नंबर 13 या अय्युह नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़कारिन व उनसा हे लोगो हे इंसानो असि तुहानू सारयां नू एक आदमी अते एक औरत तो पैदा किया। दूजे शब्दों साडे सारे दे मुढ़ले माँ बाप एक थे। इसलिए संसार के सारे लोग भावें वह किसी भी धर्म कौम या इलाके नाल संबंध रखते हैं आपस में खून के रिश्ते तो भरा भरा ने। उन्होंने जन्म के आधार पर कोई ऊंच नीच नहीं है। उस मालिक के नेड़े उस सच्चे साहब के नेड़े उच्चा वो है जिहड़ा वध भले कर्म करने वाला और उस तो वध डरन वाला है। ठीक है नहीं। अच्छा दसम गुरु साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह का फरमान है मानस की जात सब एक पहचान हो सारे मानस की जात है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है सारी लुकाई सारी मखलूक यानी दूसरी दुनिया को बसता है सारी मखलूक सारी लुकाई सारी इंसानियत रब का परिवार है। रब न सारी लुकाई चो सब तो वो प्यारा है जोड़ा वो परिवार न भला वर्ताव करे अर्थात जो इंसानियत भला वर्ताव करे। तो बंदा अच्छा लगू जो थोड़े परिवार ने भला शुरू कर दे
ਹੁਣ ਜਦ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਭਲਾ ਵਰਤਾਓ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਧਰਮਾਂ 'ਚ ਵੰਡਤਾ, ਜਾਤਾਂ 'ਚ ਵੰਡਤਾ, ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਵੰਡਤਾ। ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨਿਯਮ ਨਾਲ ਛੇੜਛਾੜ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਰੱਬ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਛੇੜਛਾੜ ਕਰਤੀ। ਕੀ ਹੋਇਆ, ਨਾਨਕ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਛੇੜਛਾੜ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਆਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਰੱਬ ਨੇ ਭੇਜਣ ਦਾ, ਰੱਬ ਕੋਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਬਹੁਤ ਥੇ। ਜਦੋਂ ਸਾਇੰਸ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਵੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਕਰੋੜਾਂ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹੋਂਦ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਲਕਿ ਇਹ ਖਲਾ ਸੀ, ਵੈਕਿਊਮ, ਖਾਲੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਭਾਸ਼ਾ 'ਚ ਬਿੱਗ ਬੈਂਗ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਬਿੱਗ ਬੈਂਗ ਦੇ ਸਿੱਟੇ ਵਜੋਂ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹੋਂਦ ਹੋਈ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹੋਂਦ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਰੱਬ ਦਾ ਨੂਰ ਤਾਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਦੀ ਬਾਤ ਉਪਾਸਨਾ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੀ ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਦਾ ਲੋੜਵੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਅੰਗ 119 ਦੇ, ਬੇਮੁਹਤਾਜ ਬੇਅੰਤ ਅਪਾਰਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਬੇਮੁਹਤਾਜ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਸੰਸਾਰ ਸਾਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਉਸਦੀ ਮੁਹਤਾਜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹਤਾਜ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਉਹਦੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਭਲਾ ਵਰਤਾਓ ਕੌਣ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਉਦਾਹਰਨ ਦਿੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਭਰਮ ਲਿਖੇ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋਇਆ ਮਹਿਮੂਦ ਗਜ਼ਨਵੀ, ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ 17 ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਗਜ਼ਨੀ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਸੀ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਗਜ਼ਨੀ ਉਹਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਸੀ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਮਾਲ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਕਨੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਦੇਖਿਆ, ਉਹ ਡਰਾਮਿਆਂ 'ਚ ਉਹ ਜਦ ਰਾਜਾ ਬੈਠਦਾ ਗੱਦੀ 'ਤੇ ਉਹ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬੈਠ ਖੜ ਕੇ ਬਸ ਖਾਨਾ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਰੋੜ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ। ਜਦ ਰਾਜਾ ਗੱਦੀ 'ਤੇ ਬੈਠਦਾ ਸੀ ਆ ਕੇ ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਨੀਜ਼ ਸੀ ਉਹ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਖੜ ਕੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਇੰਨੀ ਸਿਰ, ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਿਰ ਚੜਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਬੋਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਨੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਹ ਨੌਕਰਾਣੀ ਨੂੰ ਸਿਰ ਬਹੁਤ ਚੜਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਦਰਬਾਰੇ ਖਾਸ ਲੱਗੂਗਾ। ਦਰਬਾਰੇ ਖਾਸ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ VIP ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਵਜ਼ੀਰ, ਉਹਦੇ ਸੈਨਾਪਤੀ, ਉਹਦੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਪਾ ਸਲਾਰ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਬਾਰੇ ਆਮ 'ਚ ਆਮ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਦਰਬਾਰੇ ਖਾਸ ਲਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਖਾਸ, ਮੇਰਾ ਖੁਸ਼ਾਂ ਮੈਂ ਆਹ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸਾਹਮਣੇ ਪਰਦਾ, ਪਰਦੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮੈਨੇ ਢੇਰੀਆਂ ਲਵਾਈਆਂ ਨੇ, ਹੀਰੇ ਜਵਾਹਰਾਤ, ਹੈ ਯਾਕੂਤ, ਸੁੱਚੇ ਮੋਤੀ, ਵੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ 50 ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੇ 50 ਢੇਰੀਆਂ ਲਵਾ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦਾ ਉਹਦੀ ਹੋ ਜੂਗੀ। ਇਹ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਰੱਬ ਨੇ ਮਾਇਆ ਦਾ ਮੋਹ ਰੱਖਿਆ, ਮਾਇਆ ਦਾ ਨਹੀਂ ਭੱਜਦਾ। ਆਪਾਂ ਕਨੇਡਾ ਕਿਉਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਉੱਥੇ ਵੱਧ ਪੈਸੇ ਬਣਨਗੇ ਡਾਲਰ ਮਿਲਣਗੇ। ਆਪਾਂ ਅਫਸਰ ਕਿਉਂ ਬਣਦੇ ਹਾਂ, ਅਫਸਰ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਫਿਊਚਰ ਮੁਸਤਕਬਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਭਵਿੱਖ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਹਲੇ ਵੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ, ਮੈਂ ਜਾਊਂ ਢੇਰੀ ਪਰ ਚੁੱਕੂ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁੱਚੇ ਮੋਤੀ ਆਉਂਦੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਦੂਸਰਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾਊਂਗਾ, ਉੱਥੇ ਯਾਕੂਤ ਪਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਜ਼ਮਰੁੱਦ ਪਏ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਭਾਈ ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਚੱਕੋ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਭੱਜ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਢੇਰੀਆਂ ਪਰ ਹੱਥ ਰੱਖ ਲਏ, ਜਾਂ ਉਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹਦੀ ਹੋ ਜੂਗੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦੂਗਾ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਲੀਜ਼ ਸੀ ਨੌਕਰਾਣੀ, ਉਹ ਖੜੀ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੀ ਗੱਲ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦੂਦੀ ਹੋ ਜੂਗੀ। ਉਹ ਫਿਰ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਿ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਵੀ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦੂ ਅੱਜ ਬੰਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਤਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਜਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੀ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਦ ਲਿਵ ਲਾਉਣੀ ਛੱਡੀ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹੋ ਗਏ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਾਡਾ। ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਸੱਤ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਪਰ, ਮੈਂ ਮੱਲਮ ਖੱਬੇ 'ਤੇ ਲਾ ਰਿਹਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤਾਂ ਮਿਲ ਗਈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਸੀ, ਸਕੂਨ ਸੀ, ਮਨ ਦਾ ਚੈਨ ਸੀ, ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦਾ, ਉਹ ਉਹਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਸੁੱਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਜੁੜਾ ਤਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਮਿਲੂਗਾ। ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਟਕਰਾਓ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਮਝਾਂਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਰੱਬ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਉਹਦੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਹੋਣੇ, ਫਿਰ ਟਕਰਾਓ ਕਿੱਥੇ। ਜੇ ਇਹ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਬੰਦਿਆਂ 'ਚ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ, ਮੂਲ ਮੰਤਰ 'ਚ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ, ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਾਓ ਨਿਰਬੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਅੰਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ,
एक प्रसिद्ध विद्वान होने सिख विद्वान प्रीतम सिंह सिख विचारधारा पन्ना नंबर 27-28 लिखते हैं ये व्याख्या करते हुए भी उस रब न तो किसी का पै है क्योंकि उपर कोई नहीं है मैनू अपने पिता का पै थोनू अपने बॉस का पै नौकरू अपने मालक का पै है ना उन्हें उपर कोई नहीं इस गल पै नहीं निर्भाव निर्वैर उन्होंने किसी का वैर नहीं है क्योंकि सारे वो पैदा किए हुए फिर असं वैर क्यों रखते तो सा मालक नहीं वैर रखता तो असं किसी का क्यों वैर रखते हिंदू है सिख है दलित है ना ये जी चीज़ है ना ये चीज़ साढ़े जो खत्म हो गई जो महापुरुष होंगे ने जिस जाके बाबा जी इन ये चीज़ इतों खत्म होंगी है असं स्कूलों चले गए सानू शरीरक सिक्ख्या मिल गई लेकिन जी रूहानी सिक्ख है ना वो गुरु बिना गति नहीं होंगी है गुरु पीर नूं कहिंदे ने शिक्षा देने वाला गाइड करने वाला गाइड जिहड़ा आपां जाणदे बाहर मनुख गाइड लैण दे सानूं दसूगा रस्ता जिहड़े ये गुरु पीर बंधू ने यह गाइड करते सानूं रब दे नाल जोड़न वास्ते इहदा मकसद यही था ये रब नाल जोड़न वाले थे रिश्ता बनाने वाले साडा बंदे का जिहड़ा रब तों विछड़ गया उस बंदे का उसके मालिक नाल रिश्ता जोड़न वाले थे असीं भाषा च बंडे गए मैं अक्सर कहना हुंदा भी ये सारे संसार सारिया वड्याई तारीखा उस रब लई ने जिहड़ा सारे जग का साजनहार ते पालनहार है उस एक रब नूं ही वक्ख वक्ख भाषावां विच अल्लाह अकाल पुरख ईश्वर लॉर्ड गॉड कहा जाता है पानी है तुसीं उहनूं पानी कह के पी लो जल कह के पी लो वाटर कह के पी लो आप कह के पी लो है तो पानी ही असीं पानी भाषा पर लड़ी जाने है तो रब ही उहनूं अकाल पुरख कह लो उहनूं ईश्वर कह लो उन्होंने लॉर्ड कह दो उन्होंने लॉर्ड कह दो उन्होंने अल्लाह कह दो भाषा ही तो बदली है कोई पिता कहता है कोई पापा कहता है कोई डैडी कहता कोई अबू कहता है हर कोई प्यार नहीं इस तरह ही ये सारे बंदे रब ने बनाए होने असी प्यार नाल बड़ी खुशी हुई जब मैं दस्या महापुरुषों ने भी बाबा जी ने मस्जिद की वो किया इतने रखे है ना देखो कि प्यार की गल है ये चीज़ की बाबा जी ने तुम दस के जाना अच्छ एक सिख सच्चा सिख बन ही नहीं सकता जब तक वह गुरु साहब के दसवें मार्ग तेरे चले चार गुरु साहबान ने मस्जिद बनाई ने 12 मस्जिद बनाई ने उस गुरु साहबान ने कि 12 गुरु साहब ने जदों करतारपुर साहब का रकबा सारा एक मुसलमान सेठ ने भेट किया गुरु साहब ने जिते करतारपुर से आया गुरु साहब ने जब नगर आबाद किया तो उत्थे रहने लिए अपने छोटे जिहा घर बनवाया श्री गुरु नानक साहब ने पहली पातशाही ने तो उस घर के नाल लगती मस्जिद बनाई सांझी इधर गुरु साहब का घर है आ दीवार उधर पास मसीत है गुरु साहब ने पहला काम किया और उस मसीत च नमाजा पढ़ाने लई इमाम मौलवी भी गुरु साहब ने रखा और मौलवी की रोटी भी गुरु साहब के घर आती थी इवर तो नवा फारसी पन्ना नंबर 147 दर्ज है फिर चौथे गुरु साहब ने मस्जिद बनाई गुरु रामदास जी ने गुरु के चक च फिर पांचवें गुरु साहब ने कई थाई मस्जिद बनाई एक मस्जिद हाथी बाजार गली उचार जंग सी मैं जाके भी आया उत्थे लेकिन देश का पटरा होया साडे सिख भरावां ने प्रभावित होकर हालात तो वह मस्जिद भी ढाटे नहीं करती जी कि नहीं ढहनी चाहिए थी क्योंकि गुरु साहब की इतिहासिक याद करती फिर जी छेवें गुरु साहब ने मसीता बनाईया अमृतसर करतारपुर हरगोबिंदपुर और हरगोबिंदपुर बनाई हुई मस्जिद गुरु साहब की हले तक भी खड़ी है जिन्होंने गुरु की मसीत किया जाता है मैं उत्थे गया मेरी वीडियो भी यूट्यूब पर पाई थी उन्होंने जो चैनल से है ना गुरु अज भी गुरु की मसीत किया जाता है और सारे मस्जिद गुरु साहबान ने अपने खर्चे से बना के मुसलमानों भेंट की ये बाबा जी ने उस रवायत को दोबारा जी जिंदा किया गुरु साहब की रवायत जी ये सिद्ध किया एक थे एक हाँ तो एक रहेंगे लड़ाइया साढ़े विचार नहीं थी मैं अक्सर अपने इंटरव्यू में कहा मेरे यूट्यूब देख सकते हो भी सिखी की लड़ाई इस्लाम ना कद सी ना कद है ना हो सकती है क्योंकि दोवों की जड़ एक है एक ओंकार की है एक ओंकार का मतलब है एक बहुत बड़े अंग्रेज स्कॉलर हैं मिस्टर मैकालिफ उन्होंने जो अर्थ किया है ट्रांसलेट किया देयर इज नो अदर बट वन गॉड इस तरह नाल यह ला इलाहा इल्लल्लाह का शब्दी अर्थ है तर्जमा है सिखी दी सिखी च एंटर होने वास्ते जिस चीज़ की लोड़ है जिस विश्वास की लोड़ है इस्लाम च एंटर होने वास्ते भी उस विश्वास की लोड़ है ला इलाहा इल्लल्लाह की है देयर इज नो अदर बट वन गॉड
साहब मेरा एको है भाई एको की है, एक रब तो अलावा कोई करता नहीं है। तो सिखी की जड़ भी यही है, इस्लाम की जड़ भी यही है, साड़ी जड़ एक है दोहां की, अगे आते दो टहने बन गए तो की फर्क पाया, जड़ तो एक ही है ना। मैंने मैं करतार उत्थे गया हुशियारपुर, मेरा 6-9 जनवरी में लैक्चर थी गढ़दी वाला बाबा जी उत्थे, है ना। मैंने उत्थे कहा थी स्टेज पर भी साड़ी वो सांझ है, गुरु साहब साढ़े सांझी थे, लेकिन सिद्धांतक सांझ साड़ी है। सिद्धांतक 4 गुरु साहबान ने 12 मसीतां बनाइया। मैं उस स्टेज खड़े क्या चैलेंज किया भी तुम खोज करके, विद्वान भी बैठे थे उत्थे भी खोज करके दिखा दियो किसी एक गुरु साहब ने एक भी मंदिर बनाया हुआ मूर्ति पूजा वास्ते, और मैंने 2 महीने हो गए कोई फोन नहीं आया, बनाया ही नहीं। वो इस चीज़ में रोकना है मूर्ति पूजा, 10 गुरु साहब का की फरमान। जो औरंगजेब लैटर लिखे यही कहा कि औरंगजेब पर यही गुस्सा किया, श्लोक है एक जफरनामे का, मनम कुश्तनम कोहिया पुर फितन क्यों बुत परस्तन मन बुत शिकन। गुरु साहब ने कहा 10 गुरु साहब कि औरंगजेब मेरी लड़ाई तो पहाड़ी राजा नाल सी, जिहड़े फितने नाल फसादां नाल भरे होए ने, और लड़ाई का कारण भी दस देने। अजकल बहुत सारे प्रचारक कहते हैं, मैं उन्होंने कहा भी गुरु साहब ने समझ हुकूमत नाल भी लड़ाई नहीं थी, ये गलत है। ये जो इतिहासकार थे साढ़े सिंह तो लड़ते रहे, ये लिखा गया इतिहास ब्राह्मण विपर दे, जब ये करे विपरन की रीत मैं ना करूँ इनकी प्रतीत, असं उन्होंने रीत करन लग गए। लड़ाई हो ही थी सिखी की थी लड़ाई, मेरी लड़ाई तो पहाड़ी राजा नाल है, मना मेरिया कुश्तनम कुश्ती तो बने कुश्ती लड़ते होंने कुश्ती पहलवानी उदो बने कुश्तनम लड़ाइया ने कोहिया को कहते पहाड़ नूं कोहिया पहाड़ी पहाड़ी लोग पुरफितन जो फसादा नाल भरे उन्होंने काम ही फसाद पाना है। फिर महाराज गुरु साहब दसते हैं भी मेरी लड़ाइया क्यों थी पहाड़ी राजे नाल कि वह बुत प्रस्तंद क्योंकि वह मूर्ति पूजक ने, मूर्तियां की पूजा करते हैं। मन बुत शिकन मैं मूर्तियां तोड़न वाला, भाव यह कि मैं मूर्ति पूजा का खंडन करना, ये थी साड़ी सांझ। और गुरु साहब ने इसे करके कहा 10 गुरु साहब ने जो हमको परमेश्वर उचरे तो सब नरकुंड में पाए, साड़ी पुराण में इतनी आई है असं जानते नहीं है। जो गुरु साहब 550 साल मनाया जा रहा थी नाभे मेरा लैक्चर सीगा, बडूंगर साहब भी आए हुए, मैं उत्थे 2 गल्लां लिखी जाके इस तरह जिम्मे बैठे हो मैं सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम। साढ़े अक्सर जो किसी चीज़ तो अज्ञान होने करके ना असं भरेख्या का शिकार हो जाए। सत श्री अकाल की है, सत तो मतलब सच, सच की हो रब सच है क्योंकि हमेशा रहने वाला है, सारा संसार मिटन वाला इस करके झूठ है। श्री का मतलब श्रेष्ठ श्रेष्ठ सब तो उच्चा सब तो बुढ़ा अकबर जी अल्लाह अकबर कहने अजान होंगी ना सुनते हो तुझे जान अकबर बड़ा सब तो बड़ा ग्रेटेस्ट। सत श्री अकाल एक शब्द है काल, काल का अर्थ है मौत, अकाल जिसमें मौत नहीं मौत तो रहत अमिट गैर फानी की होया है और रब सच है सब तो बड़ा है तो मौत तो रहत है इमोर्टल है की है रब की तारीफ की गई है रब की बड़ाई की गई है। तो नमाज पहला की पढ़ते हैं सब तो पहला हर नमाज मुसलमान भरा बैठे की पढ़ते हैं अलहमदुल्लाह रब्बिल आलमीन आही पढ़ते हैं ना, इस तो अलावा तो पढ़ते फिर की है सारिया बड़ियाई उस रब ने ने जो सारे जग का पालनहार है। सारे धर्म कहते रब की बड़ियाई करो पर क्योंकि असं अर्थ नहीं जानते होंगे ना सिख भरा जानते चंकी तरह दसिया नहीं ना असं जानते हैं इस करके एक धर्म ना जोड़ते हैं सिखा का धर्म का कम है जी। मैंने कहा तुम असलाम वालेकुम अरबी भाषा का शब्द है मतलब है उस रब दियाँ अकाल पुरख थोड़े पर रहमत होे पर मेरा हो कौन नहीं चाहता महापुरुष लोग किस वास्ते होने साढ़े पर रब की रहमत हो जाए यही कहने ना मेहर हो जाए मैं तुम मेहर दुआ दे रहा लेकिन लंबी ना उन्होंने जी तो मुसलमान आती है भाषा नहीं जानते वो हथ नहीं जानते। मैं कल परसों गया थी फतेहगढ़ साहब जो हैड ग्रंथी ने हैड ने उच्चारक हरपाल सिंह ने मैंने कहा मैंने कहा असलाम वालेकुम मेरे नाल हैरान हो गए दूसरी सिंह हड़े वो भी हैरान हो गए देखिए महाराज तुम दस दो कहते बेवकूफो ये कहने भी थोड़े पर रब दिया मेहरा हो मेहर अभी तलाश करते फिर थोड़ा एक बंदा दे रहा तुम्हें लै नहीं रहे दसो सिर्फ भाषा साड़ी प्रॉब्लम कितने आई है। गुरु साहब 10 गुरु साहब की अक्सर बाणी फारसी च है। मैं अकाल तख्त गया जसियार साहब को कहा मैं पटरी वाले को कहा दसो थोड़े कि जानते हैं फारसी फिर तुम गुरु साहब की बाणी की समझोगे फारसी सिखाओ सू अर्थ नहीं पता साढ़ा दुश्मन कुछ भी बना कुछ ना कुछ दस दे जे मैंने को कहे भी पानी को अंग्रेज मिल कहते हैं मैं तो नहीं मनता आप अक्सर अनपढ़ बंद कहूँगा ठीक है कहते हो मन लूगा
ठीक है नी। इस लिए साढ़े पहला ही किता इंसान बनने तो बाद साड़ी उर्दू और फारसी खत्म करती, साड़ा इतिहास सारा फारसी च पे है, साड़ी बाणी फारसी च पई है, गुरु ग्रंथ साहब के अक्षर शब्द फारसी के ने, की समझोगे असीं? ट्रांसलेटर नूं चीज़ नहीं मिलती होंगी जिहड़ी बंदा कहना चाहता होंगे, आप नेड़े तेड़े पहुँचते होंगे असल ज्यादा नहीं पहुँच सकते, समझे नहीं। इसलिए सानूं लोड़ है असीं इक ही आ गुरु साहब ने, सिख श्री गुरु नानक साहब ने सिखी की स्थापना की थी ना, वह अकाल पुरख की एकता की नींह रखी थी, स्थापना की सारी अकाल पुरख की एकता की जड़ बनाया सिखी वो पर स्थापना की सिखी की, इस्लाम की स्थापना भी एक अकाल पुरख की एकता से तौहीद कहते हैं। बस यही बड़ी खुशी हुई, बहुत भागा लियो दोवें, क्योंकि गुरु नानक साहब की जी चलाई हुई चीज़ थी वो इतने दोबारा पूरी हुई है, बाबा जी ने मुसलमानों वास्ते मसीदा हो किया है ना, ये उस चीज़ को मैं असी आप कोई नवी सजा नहीं पहले की, गुरु साहब दायम की सजा उजागर किया, उजागर करने की कोशिश है। बहुत खुशी हुई मिलकर लैके आए, कहते थोड़े कहा थोड़े इंतजार करते थोड़े सुनेहा लाया, बड़ा अच्छा लगा, सुमेल हो गया, वो दोबारा याद आ गया दौर गुरु साहब का, जब गुरु नानक साहब भाई मरदाना करते होंगे थे ना, बाबा गया बगदाद में बाहर जाए किया अस्ताना, एक बाबा अकार दूजा बाबी मरदाना, दो ही थे बाद इतिहास ने बहुत कुछ छेड़छाड़ करके तीजा रलिया कर रलिया, इतिहास की छेड़छाड़ है सानू, इस करके मैं कहना इतिहास में जब तुम्हें पढ़ना है गुरबाणी को कसवटी बनाओ, गुरबाणी की कसवटी का छालना बनाओ, फिर इतिहास में छाणो, जिहड़ा इतिहास है निकल जूगा, जिहड़ा इतिहास उपर है जिहड़ा गुरबाणी का मेल खांदा है, जिहड़ा गुरबाणी का मेल खांदा वो इतिहास साडा नहीं है, वो सानू दिता गया है, परोसिया गया है, साडे च पाया गया है, मन कण कण रवां ताकि साढ़े दोवां च फर्क पाया जाए, सानू लोड़ अज दोबारा उस वक्त की उस चीज़ की, अगर असीं ऐसे ही रहे तो दुश्मन सानू खत्म कर दूगा, ठीक है नी। इसलिए मिल के समझना चाहिए, साढ़े तो सांझ है, साढ़े जड़ की सांझ है, कुरान ने की कहा है सूरत आल इमरान है तुम बच्चों हूँ यह पुलिया अहल किताब तालो इला कलिमति सवा बैना व बैना अल्लाह ना खुदा इल्लल्लाह, जिस वेले अकाल तख्त जी साहब पिछले साल गए ने उत्थे पाकिस्तान श्री उत्थों ननकाना साहब तो नगर कीर्तन लिए, उन्होंने मैंने रात को बारह बजे फोन किया, उत्थों वो कहते भी नसीर कड़ी वो है कुरान की जो भी इकट्ठे होने लिया गया, अपन मैं उन्होंने दस्या होगा इस की कहा गया, तुम इन्हों किताबों कहो जी ना कि किताबों जेडे एक रब की गल करते हैं, एक अकाल पुरख की गल कोई भी दुनिया इन्हों कहो आओ असी उस गल से इकट्ठे होइए जी थोड़े विचकार साढ़े विचकार साझी है, वो कि असी एक रब तो अलावा एक अकाल पुरख तो अलावा किसी की पूजा नहीं करा, सिक्खी भी तो यही कहती है, यही नहीं कहती इस्लाम की कहना, यह तो कोई शरीक नहीं, इस्लाम यही कहना सब तो बड़ा बना इस्लाम की है रब का सिर्फ शरीक बना, तो गुरु साहब नानक साहब ने भी यही कहा मारू महला पहला अंग 1026 के किसी शरीक ना दिसे कोई आपे अपरा पारा है, कोई शरीक नहीं है, फिर लड़ाई कितने पाती सिर्फ भाषा की असं जानते नहीं है। मेरे वालों थोड़ा बहुत बहुत बधाई, इधर भी बधाई तो तुम्हें भी बधाई कि असं फिर उस इस मस्जिद दिए कट्ठे हो गए गुरु नानक साहब जी सामने दोबारा असी दुनिया सामने उजागर किया, मैं दस्या भाई साहब ने कहते बड़िया उस वे अखबार से खबर लगियां, काश मैं नहीं आ सकिया, नहीं यू होर मैं उपर दसदा भी हाँ आ साझा साड़ियाँ गुरु साहब ने बाबा जी ने उस समझ को अगर बता रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद, जो कोई गलती वलती होगी माफ करना, बच्चा समझ गया, बहुत शुक्रिया, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। डॉक्टर नसीर अखत्तर जी जिन्होंने अपने बहुत ही प्यारे प्रवचन जो गुरबाणी के अनुसार आवल अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजिया कौन भले कौन मंदे लोगा भरम ना भूलो भाई खालक खलक खलक मैं खालक, ये जो गुरु ग्रंथ साहब जी का बहुत ही बड़ा उपदेश जिथे बार बार ये साड़ी जो हद है जिथे असी शरा दे विच बन्ने जांदे हाँ हिंदू मुसलम सिख ईसाई उस नूं तोड़ रहा है गुरु ग्रंथ साहब जी, ये एक नूर तो ही सारा आपां सारे उपजे हाँ। सो बहुत ही इन्हां दे प्यारे प्रवचन डॉक्टर नसीर अखत्तर जी जो मलेरकोटले तो साढ़े कोल
उचेचे तौर दे उत्ते रतवाड़ा साहब संस्था दे विच पहुंचे हन। बहुत ही प्यारे भाई जसवीर सिंह जी जो कनेडा सरी दे विच महापुरख रतवाड़ा साहब वाले की संगत जिन्हां दी प्रेरणा दे नाल ये रतवाड़ा साहब पहुंचे ते इन्हां दा आया दा बहुत ही साढ़े दिलां दीआं गहराइयां तो धन्नवाद किया जाता है कि जो इन्हां दे वल्लों उपदेश आया है वह सानू अज समय की लोड़ है कि वह उपदेश नू आपां सारे ही अंदर धारण कर लीए ते जो ये मन मिटाव हन सारिआं नू भुल के एक आवल अल्ला जिवें गुरु गोबिंद सिंह जी ने कहा देहरा मसीत सोई पूजा नवाज होई भी ये सारा जी क्योंकि जुड़ना तो एक दे नाल ही है सारिआं ने सो वो जोड़न वास्ते जो इन्हां दा किन्ना ही उपदेश सिख इस्लाम जो पिछों शुरू हो जाते हाँ हरिमंदर साहब की नींह रखी जा रही है उत्थे भी लाहौर तो पहुँचे हैं ये सारा ही इतिहास मेल जोल सारा ही सिख इतिहास के नाल बड़े पीरां दे नाल फकीरां दे नाल इस इस्लाम का जो सिख धर्म के नाल रहा है। सो इस बलगना नूं तोड़न वास्ते डॉक्टर नसीर अखत्तर जी किन्ने ही उपराले कर रहे हैं यूट्यूब राही अपना उपदेश बख्शिश करके ये मनुखता नूं जोड़ रहे हैं ते उस मनुखता नूं जोड़न वास्ते रतवाड़ा साहब भी पहुँचे ते इन्हां दे वल्लों बहुत ही वड्डी संस्था कायम करके पिछे करोना काल दे अंदर किन्ना जो अन्न दी घाट आई तो 300 टन इन्हां ने हरिमंदर साहब पहुँचाया इकट्ठा करके। सो हुण भी ठिकरी बार्डर सिंगू बार्डर ते जो ये 3 मोर्चे लगे हुए हैं इन्हां दे विच इन्हां दे वल्लों बहुत वड्डा योगदान पाया जा रहा है। सो इन्हां दा दिल दीआं गहराइयां तों ट्रस्ट रतवाड़ा साहब भावें श्रीमान संत बाबा हरपाल सिंह जी अमरीका की प्रचार फेरी ते हन जिन्हां ने सारा ही ये उपदेश है आत्म मार्ग का क्योंकि रतवाड़ा साहब तो एक पत्रिका भी निकलती है जिसका मेन मोटो यही है ब्रह्म दिसै ब्रह्म सुनिऐ एक एक बखाणीऐ आत्म पसारा करने हारा प्रभ बिना नहीं जाणी एक तो बिना नहीं जाणिआ क्योंकि इत्थे आत्मा का एक ही पसारा है इत्थे उस मेन मोटो नूं लैके महापुरख रतवाड़ा साहब वाले ने जो संस्था विश्व गुरमत रूहानी मिशन जिसनों ट्रस्ट का नाम दिता गया है वह कायम की है जो पूरे विश्व में ही अपने दायरे के अंदर लेंदी है उस विश्व गुरमत रूहानी मिशन चैरिटेबल ट्रस्ट के डॉक्टर नसीर अखत्तर जी जिन्हों का पिछोकड़ जो मलेरकोटला जे उत्थे मलेरकोटले की गल करिए जदों ये शेर खान भूरे भरे हुए दरबार के अंदर वजीर खान ने जदों फतवा जारी किया जुल्म की जो इंतहा सी साहबजादियां दे उत्ते लाई कि इन्हां नूं शहीद किया जाए पर उस जो एक रब दे प्यारे वल्लों मलेरकोटले तो वह नवाबी कर रहे सन उन्होंने एक सच की आवाज़ बुलंद की भरी भरी कचहरी के अंदर कोई डर महसूस नहीं किया अंदर कि बच्चे शीलखोर हैं इन्हां दे उत्ते कोई जुल्म नहीं हो सकता ते एक एड्डी वड्डी डर क्योंकि सारे पासे डर सी शरा दे सारे कानून लागू हो रहे सन उस समय के अंदर वो छोटे छोटे बच्चे बाबा फतेह सिंह ते बाबा जुझार सिंह अजीत जुझार बाबा फतेह सिंह बाबा जोरावर सिंह जो छोटी जी उम्र है किन्नी उम्र होंदी है 7 साल की 5 साल की कचहरी के अंदर खड़े हैं जिथे उस मलेरकोटले की नवाबी ने उत्थे हाँ का नारा मारिया। तो गुरु गोबिंद सिंह जी ने जदों ये सारा ही सुनिया कहिंदे इह एक सीट सदा वास्ते जिहड़ी दुनिया तक ये कायम रहेगी। सो उस धरती दे उत्तों जो साडी गुरुआं दी पूजण योग धरती है उत्थों डॉक्टर नसीर शाह जी ए अखत्तर जी पहुँच के रतवाड़ा साहब की धरती ते पहुँचे हैं ये मस्जिद के अंदर पहुँचे हैं जो महापुरख रतवाड़ा साहब वाले ने
2001 ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਦਾ ਸਿਲਾ ਨਿਆਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਬਣਾ ਕੇ ਇਸਲਾਮਿਕ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਦੋਂ 35 ਇੱਥੇ ਘਰ ਹਨ ਜੋ ਇੱਥੇ ਪੰਜ ਨਿਵਾਜਾਂ ਪੰਜੇ ਵਕਤ ਇੱਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਸਾਂਝ ਦਾ ਜੋ ਗੱਠਜੋੜ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਰਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।